अरे ये हिचकी रुक क्यों नहीं रही? क्या कोई मुझे याद कर रहा है? नहीं भाई, ये सिर्फ मिथ है। असल वजह साइंस है। हिचकी तब आती है जब तुम्हारा डायफ्राम मसल अचानक कॉन्ट्रैक्ट करता है। मतलब तुम्हारी बॉडी एक छोटी सी हिट साउंड के साथ हवा पुश करती है। ओहो, मतलब कोई मुझे मिस नहीं कर रहा, सिर्फ मेरा डायफ्राम ड्रामा कर रहा है।